आज मैं पूरे दिन केवल ऑरेंज कलर की चीजें खाऊंगा। तो सबसे पहले मैं इस छोटे से दुकान से ऑरेंज लिया, पर इसे खाया तो ये तो बहुत खट्टी लगी यार। तो फिर मैं इस दुकान से आकर एक ऑरेंज कलर का मिठाई लिया यार, ये बहुत टेस्टी था। अब वहाँ से हम आ गए इस गाजल वाले भैया के पास, पर ये भैया तो 2 ही गाजल का 20 रुपए ले लिया। अब उसके बाद हम आ गए अपने गाँव की दुकान में। अच्छा आप इस बिस्किट का नाम बताओ। अब इसको खाकर हम आ गए इस भैया की दुकान पे, और यहाँ से भी हम ऑरेंज कलर का कुरकुरे ले लिए। अभी तो इसको खा ही रहे थे, तभी भैया एक ऑरेंज कलर का केक दे देते हैं। और फिर मैं शाम को मार्केट में आकर ऑरेंज कलर का नूडल्स खा लेता हूँ। ये सब खाकर मेरा पेट फुल हो गया था। अब जल्दी से अगला चैलेंज बताओ।